वशिष्ठ अनूप का एक गीत इसलिए जिसका की रचना काल 1985 है, तत्कालीन जन आंदोलनों का आह्वान गान बन गया था। बकौल यश मालवीय, यह गीत मेरे कंठ में जीने जागने लगा था। इसलिए से शुरू हुआ गीत तर्क की सघन और संलिष्ट चेतना के साथ छंद में ऐसा बंधा कि फिर मंत्र हो गया। सड़कों पर, दफ्तरों के गेट पर, कारखानों में, बंद मिलों के द्वार पर जन संघर्षों के बिगुल फूंकता यह गीत आज भी सिराओं में रक्त संचार की गति तीव्रतर कर देता है। इसलिए राह संघर्ष हमने चुनी, जिंदगी आंसुओं से नहाई न हो। इसलिए राह संघर्ष हमने चुनी, जिंदगी आंसुओं से नहाई न हो। शाम सहमी न हो, रात हो ना डरी, भोर की आँख फिर डब डबाई न हो। इसलिए राह संघर्ष हमने चुनी, जिंदगी आंसुओं से नहाई न हो। इस किताब का यह पहला गीत इसलिए बहुत प्रसिद्ध हुआ। गीत अपने ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में आदिम सुवास से भीनी सामवेद की ऋचाएं, उपनिषदों की स्तुतियां, बौद्धों की अमृतवाणी को सहेजे हुए मनुष्य के युगों युगों की सृजनात्मक यात्राओं के साक्षी हैं। अनगढ़, असभ्य और अकृत्रिम कंठों में व्याप उन्हें सुमधुर और मनोहर बना देने की नैसर्गिक क्षमता लिए हुए वे युगानुरूप कलेवर बदलने में सक्षम हैं। इतिहास के पृष्ठ गीत के नवगीत बन जाने की ओजस्वी और क्रांतिकारी कथा कहते हैं। 70 के दशक में देश के तत्कालीन परिवेश से मोहभंग की अवस्था से उपजी खिन्नता और आक्रोश को उद्घाटित कर जनांदोलनों का नेतृत्व करने वाले जन जन के मुक्ति गान बन जाते हैं। उस दौर के गीतकारों में रमेश रंजक, नचिकेता, शांति, सुमन, अश्वघोष, महेंद्र नेह, ब्रजमोहन, विजेंद्र कौशिक, गोरख पांडे, सलभ श्रीराम सिंह, हरीश भदानी और वशिष्ठ अनूप जैसे गीतकार जन सरोकारों और संघर्षों के ख्यात प्रतिबद्ध और सजग चितेरे हैं, जिसके कई ऑडियो वीडियो सोशल मीडिया पर उपलब्ध हैं। यह गीत दीर्घायु हुआ अपनी गुणवत्ता के कारण। कठिन समय में कई कंठों में घुल जागरण का आह्वान किया। कभी कभी तो यह इतने लोगों के हृदयों से गुजरा कि यह सबका हो गया और इसका मूल रचनाकार खो गया। किसी भी रचना का इससे बड़ा सौभाग्य क्या हो सकता है कि वह सबकी अपनी हो जाए। इस अकेले गीत की लोकप्रियता ने, महत्ता ने मुझे इस संघर्ष से जुड़ने के लिए प्रेरित किया। इस संघर्ष से जुड़ना गीतकार के रचनाकाल की दो अवस्थाओं से जुड़ना है। पहली तरुण है और दूसरी प्रौढ़। इसलिए इस संग्रह का भावलोक कहीं बहुत ही स्वप्निल है तो कहीं बहुत ही क्रांतिकारी। कहीं देश राग है तो कहीं प्रेम राग। कहीं सामाजिक राजनैतिक परिस्थितियों के विद्रूप का सजग सतेज चित्रण है तो कहीं क्षण क्षण की छिजती प्रकृति के अपंग असहाय होने की दारुण कथा है। इस संग्रह का शीर्षक गीत इसलिए में महज चिंताएं ही नहीं, चिंतन भी है। परिस्थितियां कितनी भी विकट क्यों न हो, उस पर विजय पाने का साहस भरपूर है। घोर निराशा में भोर के उजास सी मधुर मंथर किंतु अनिवार्य पंक्तियों से अनुप्राणित है यह गीत। इसलिए राह संघर्ष की हम चुने, जिंदगी आंसुओं से नहाई न हो। शाम सहमी न हो, रात हो ना डरी, भोर की आंख फिर डबडबाई न हो। भोर की आंख के फिर से न डबडबाने के मूल में संभवतः भावी पीढ़ी के लिए शोषण रहित, निष्कंटक, सुंदर और स्नेहिल समाज की ही कामना है। इस पूरे गीत में सामान्य जन की सहज भोली कामनाएं, जीवन की बुनियादी चाहनाएं और सदियों से चले आ रहे शोषण के विरुद्ध विरोध का भाव मुखर है, किंतु नारे की तरह नहीं, यह पूत मंत्र की तरह जिसके द्वारा आत्मबल पाया जाता है। इस गीत के लोकप्रिय और दीर्घायु होने के पीछे भी यही कारण है कि आज भी संघर्ष के विचलित जनमन को दृढ़ता देता है। अब तमन्नाएं फिर ना करें खुदकुशी, ख्वाब पर खौफ की चौकसी न रहे। श्रम के पांवों में हो ना पड़ी बेड़ियां, शक्ति की पीठ अब ज्यादती ना सहे। वशिष्ठ अनूप के जनवादी आंदोलनों में सक्रिय भागीदारी रखने के कारण ही इस संग्रह के कई गीत तत्कालीन संघर्षों की गाथा कहते हैं। ये आम जन के हक हकूक की बात करते हैं। कहीं ये किसानों के साथ हो लेते हैं तो कहीं मजदूरों की आवाज बन जाते हैं। इन गीतों में समाज के दलित शोषित तबके की व्यथा कथा को बहुत ही सहजता से चित्रित किया गया है। इन गीतों के नायक किसान और मजदूर अपनी दुख कथा कहते हुए भी अपने अस्तित्व लेकर सजग हैं, अपने अधिकारों के प्रति सचेष्ट हैं और संघर्षों से जूझते और दृढ़ हैं। यह खेत है पुरखों की थाती, इसमें है हमारी परिपाटी,
इससे ही सुबह हमारी, इससे है हमारी संजवाती, इस खेत को जो छीने हमसे उससे हर हाल में लड़ना है, यह खेत बचाने की खातिर हमको जीना है मरना है। जो इसे छीनने आएंगे उनके पंजों को मरोड़ेंगे, हम खेत न हरगिज छोड़ेंगे। जय किसान के नारे और अन्नदाताओं के हित में बनी तमाम तरह की योजनाओं के सतही और कागजी कारोबार की कलई बहुत सरलता से खोली गई हैं इन गीतों में। प्रकारांतर में किसानों के पक्ष में साहस और दृढ़ता के साथ खड़े दिखाई देते हैं ये गीत। इसलिए संग्रह के गीतों में जहां एक ओर क्रांतिकारी जन पक्षधरता प्रबल है, वहीं प्रेम भी अपनी कोमलता और व्यापकता के साथ उपस्थित है। कहीं वह शिशु की कोमल किलकारियों से मुदित गा उठता है, अपनी मोहक किलकारियों से गगन गुंजाते तुम, इस रीते जीवन को हो संपूर्ण बनाते तुम। तो कहीं प्रेसी से मीठी मनोहार कर बैठता है। आम के बाग मह मह महकने लगे, गंध बौर आई अब तो चले आओ ना, हर तरफ फूल ही फूल इठला रहे, चाह मुस्काई अब तो चले आओ ना। चाह की यह मुस्कान इस संग्रह के कई प्रेम गीतों में खिली हुई है। प्रेम छोह बिछोह संग जीवन का अभिन्न संगी है, बिछोह में भी मिलन की आस बची है और इसी बचाव से जीवन बचा हुआ है, कायम है। बढ़ रही है अंधेरे की बरजोरियां, तुम मिलो तो पुनः कोई दीपक जले, जख्म दिल के दिनों दिन हरे हो रहे, जी रहा ये तुम्हारी निशानी लिए। प्रेम संग्रह का प्राण है, यह व्यक्ति से समिष्ट तक व्याप गया है। इसी व्यापकता में हम प्रकृति से निकटता के भी कोमल सजीव चित्रण देखते हैं इन गीतों में। प्रकृति को मनुष्यों के द्वारा निरंतर किया जा रहा दोहन चिंता का विषय है। आदिवासियों को तथाकथित आधुनिक और प्रगतिशील बनाने की नीतियों की आड़ में उन्हें बेघर किए जाने का, उनकी अस्मिता छीन लेने का षड्यंत्र किया जा रहा है। इन गीतों में उनकी व्यथा कथा सहज ही चित्रित है। आज जंगल रो रहा है, बंधु जंगल रो रहा है, माँ पिता पुरजन सुनो, वन हो के पागल रो रहा है। राम के वनवास के साथी उजाड़े जा रहे हैं, आदिवासी आज अपने घर में मारे जा रहे हैं, मिट रहे वनवासियों, पशुओं का आश्रय रो रहा। कितनी सहजता से कितने बड़े और गहरे दुख को यहाँ उद्घाटित कर दिया गया है। ऐसी ही अनगिनत चिंताएं, पीड़ाएं इस संघर्ष के तमाम पृष्ठों पर दर्ज हैं। इन चिंताओं में हमारे गांव विशेष रूप से चिन्हित हैं। गांव जहां से पीढ़ियों से पलायन जारी है, पुराने छायादार वृक्षों के साथ पुरानी नेही छोही काल कवलित हो गए हैं। गांव के मोह में डूबे लोगों के लिए गांव विक्षिप्त कर देने वाले, बेगानेपन और सुन्न कर देने वाले सन्नाटे से भर गया है। इस गीत की कुछ पंक्तियां देखिए। क्या करें अब गांव में अम्मा नहीं, चाची नहीं, भौजी नहीं है, अब न होली और कजरी का मधुर स्वर आ रहा, अब न ढोलक बज रहे, कोई न चैता गा रहा है, नहीं सुबह गुनगुनाती, शाम इठलाती नहीं है। खेती किसानी गांव जवार को काल की कुदृष्टि लग गई है। हतभाग्य कि हम निरंतर ही पतन की ओर जा रहे हैं। क्षरण जारी है मनुष्यता का, अस्मिता का और सबसे अधिक कहें तो भाषा का। हमारे बहुभाषी देशों में हमारी पहचान हमारी विविध वर्णीय बोलियों और भाषाओं से है। शहर की ओर रुख करते गांव अपनी बोली बानी बिसारते जा रहे हैं। भाषाएं दिनों दिन असक्त और अप्रभावी होती जा रही हैं, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार के लिए ये अनुपयोगी मानी जाती हैं। ऐसे में जबकि बोली और भाषा का अस्तित्व खतरे में है, उसको बचाने की कुछ मुट्ठी भर कोशिशें भी कम नहीं। ऐसी ही कोशिश इस संग्रह में भोजपुरी के लिए भी की गई है। भोजपुरी का प्रसार विश्वव्यापी है। आज़ादी की लड़ाई से लेकर अनेक जन आंदोलनों के इतिहास में भोजपुरी की जयगाथा गुंजायमान है। लेकिन यदि वर्तमान परिदृश्य में देखें तो अश्लीलता का पर्याय बनती जा रही है बोली, जो कि किसी भी बोली भाषा की अस्मिता के लिए खतरा है। ऐसे में भोजपुरी के संरक्षण और संवर्धन के लिए कई व्यक्तिगत संस्थागत प्रयास किए जा रहे हैं। भोजपुरी का साहित्यिक इतिहास तो गौरवशाली है ही, वर्तमान में भी नित्य नूतन सर्जनाएं इसके साहित्यिक भंडार को समृद्ध कर रही हैं। इस संग्रह में भी भोजपुरी की रचनाएं गीतकार के भाव संसार की समृद्धि की घोतक हैं। वे अपने जन की बात अपनी मातृबोली में सहज सुघरई से कहते हैं। किसानों मजूरों से लेकर दहेज के दानों से सताई आग की लपटों में झोंक दी गई फूल सी सुकुमार देह की झुलस राख होने की कातर कथा कहते हैं। फूल जैसन बदन से लपटिया उठे, आग ई कहियो आखिर बुताई की ना, रोज हुंकार एकर बढ़ल जात बा, ई दहेजवा का दानों मराई की ना। आश्चर्य की बात है कि हमारा धर्म प्राण देश हर साल रावण दहन का आयोजन एकजुट होकर धूमधाम से करता है, लेकिन दहेज के दानों के खात्मे के लिए एकजुटता नहीं नजर आती। वरन लोलुपता और नृशंसता दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है। बुनकरों, किसानों, मजूरों और स्त्रियों की दुर्दशा का मार्मिक वर्णन इन भोजपुरी गीतों में सहज ही व्याप गया है।
यही सहजता ही इस संग्रह को उल्लेखनीय और पठनीय बनाती है। समग्र रूप से कहें तो जीवन जगत के इंद्रधनुषी रंग और अपने नैसर्गिक रूप में इस संग्रह में विद्यमान जिनकी छटा सहज ही मोहती है। सूर्य पर बादलों का न पहरा रहे, सूर्य पर बादलों का न पहरा रहे, रोशनी रोशनाई में डूबी न हो, यूं नई मान फुटपाथ पर हो खड़ा, हर समय आत्मा सब की उबी न हो, आसमां में टंगी हो न खुशहालियाँ, आसमां में टंगी हो न खुशहालियाँ, कैद महलों में सबकी कमाई न हो, कैद महलों में सबकी कमाई न हो, इसलिए राह संघर्ष हमने चुनी, जिंदगी आंसुओं से नहाई।